मेरा सपना की रानी कब आएगी तू? हाँ। जेठ जी नमस्ते। अच्छा, दयाराम की बहू बैठी। नमस्ते बेटा नमस्ते। जरा साइड को हो जा, पानी पीऊं। लो जी हो गई। वैसे जेठ जी मुझे तो तुमसे बात करनी थी। अच्छा, मुझसे क्या बात करनी थी? दयाराम से तुमने ही शादी कराई थी ना मेरी। हाँ, मैंने ही बताया था तेरे बाप को मका लौंडा बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। वो तो मन कर रहा जेठ जी तुम्हारी टांग फाड़ दूं मैं। अरे बड़ी बदतमीज औरत है तू तो। जेठ जी जबान संभाल के बोलियो। एक तो वैसे तुमने मेरा नसीब फुटवा दिया। हमारी टांग फाड़ेगी और हम ही तमीज से बोलना। जब तुम ना गाली खाने के काम करे तो खाओगे। इनका कितना ही अच्छा ब्याह करा दो, गाली बिचौलिया को मिलनी। जा चल यहाँ से पानी पी लें दे, मुझे दिमाग मत खराब करा। यूं बताओ तुमने उस देसी आदमी से शादी क्यों कराई मेरी? ज्यादा बकवास मत करो, ब्याह तेरा भी ना होता। तुझे भला लौंडा मिल गया, उसकी इज्जत कर ले। भला ना पागल हो वो। हाँ, कोई चिंपाऊ चू जैसा मिलता ना, जब खुश रहते तू। जेठ जी तुम्हारा तो हिसाब बराबर करूंगी मैं। अब मेरा क्या हिसाब करेगी? तुम्हारी टांग फाड़ूंगी। मारे सुसरी, इधर को सुनिए जरा। भाग कहाँ रही अब? पैर का नीचे रख कर कचर कचर बुला दूंगा। सब फड़वाऊंगा मैं, टांग आई बड़ी पागल कहीं की।